जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल SSC एस्पिरेंट वाला में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BSF SCM टाइपिंग टेस्ट की। जी हाँ, आप देखिए, इधर दिखाइए थोड़ी। ये रहा कीबोर्ड, ये रहा लैपटॉप और 3 मिनट की टाइपिंग लगी है। हम आपको दिखाते हैं और एक बात का विशेष ध्यान रखें, ये आपके हाथ है ना, ये 90 डिग्री एंगल पे होने चाहिए और बिल्कुल। अब चलिए शुरू करते हैं। दिखाइए भाई, देखिए आप कितनी आ रही है। बस इसीलिए ज़्यादा नहीं लगाई है, 3 मिनट की ही है। ज़्यादा गलत हो रही। बैक स्पेस का यूज कम करना है भाई। बस 1 मिनट और बची है, देखते हैं कितनी टाइपिंग आती है। देखिए आप कितनी आती है, दिखाते हैं हम आपको। ये रही 40 की ग्रॉस स्पीड गई है और नेट स्पीड गई है 37 की। और एक्यूरेसी पे ध्यान देना भाई, यहाँ एक्सीलेंट लिख के तो आ रहा है लेकिन यहाँ गुड, यहाँ 95% एक्यूरेसी चाहिए, जो कि तब आप BSF SCM में पास होंगे। तो चलिए, इसी तरह की वीडियो देखने के लिए बने रहे हमारे YouTube चैनल SSC एस्पिरेंट वाला में। तो रोज़ाना आपको ये वीडियो मिलेगी शाम 5:40 पर। तो जय हिंद, जय भारत।